तो दोस्तों देख सकते हैं रांची का मौसम चेंज हो चुका है। इसे मानसून की बारिश भी कहा जा सकता है। और इस बारिश के साथ गर्मी से राहत भी मिली है। पिछले कई दिनों से झारखंड जो है गर्मी से परेशान था। और ये कहा जा सकता है कि मानसून की पहली बारिश है।